मेडिटेशन करनी है, नेचर के पास जाओ। रिवर साइड की सूदिंग वॉइस से माइंड ऑटोमेटिकली शांत हो जाता है। बहता पानी नेगेटिव एनर्जी हटाता है। साइंस भी यही कहता है। ओपन स्काई, फ्रेश एयर, ब्रीदिंग बेटर होती है। नेचर में ध्यान टेम्पल से ज्यादा पावरफुल होता है। हम बजरंगबली मंदिर गए, रास्ता इतना खूबसूरत था। रिवर साइड बैठे ध्यान किया, जाप किया, जो पीस मिली वो शब्दों में नहीं आएगी। अगली बार स्ट्रेस्ड हो, रिवर साइड जाओ, नैनीताल हो या कोई भी नदी। सब्सक्राइब फॉर मोर। अगली जगह और भी खूबसूरत है।